ये हमारा वायरस में आ गया था। ये कुल्दू भाई वायरस में आया हुआ था ना हमारा। ये एक तवार डला, लेकिन ये पिछले साल बैठ रहा था 3-4 रुपए। इस साल को पता नहीं क्या हुआ है। कबूतर हमारा बिल्कुल डेड हो गया था। इसे 1 बजे 1:30 बजे बैठा था ना, ये 1 बजे के 6 मिनट पे। ये हमारा आखिरी तवार 1 बजे के 6 मिनट पे सिर्फ एक तवार उड़ाया ऐसे। ये लगी है, ये मोर हल्की बिल्कुल लाइट लगी हुई है। किधर है? हाँ ये मिट गया ना मोर। हाँ इस तरफ का इसको। मुझे क्या पानी पिया उसने? बस ले जा, छोड़ दे आराम से।